पूछते साउंड इफेक्ट्स कहाँ से यूज़ करें, कहाँ से लाएँ, कैसे यूज़ करते हैं। तो मैं आज कुछ वेबसाइट्स के नाम बताने वाली हूँ जिनसे आपको फ्री साउंड इफेक्ट्स मिलने वाले हैं ज़ीरो ऑफ कॉस्ट। कि आपको ये लिखना है, वरना अगर आप नहीं लिखोगे तो आपकी वीडियो पे कॉपीराइट आ सकता है। Oh my God! साउंड इफेक्ट्स। आप नोटबुक और पेन लेकर बैठो, बताती जा रही हूँ, स्क्रीन पर शो होंगे, डायरेक्ट नोट करते जाना। A few moments later. सो हेलो गाइज, वेलकम वेरी बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करेंगे हाउ टू गेट साउंड इफेक्ट्स फॉर फ्री। तो जैसे कि आपने मेरे शॉर्ट्स में देखा होगा, उसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स होते हैं। अब मेरे से बहुत लोग पूछते हैं साउंड इफेक्ट्स कहाँ से यूज़ करें, कहाँ से लाएँ, कैसे यूज़ करें। तो मैं आज कुछ वेबसाइट्स के नाम बताने वाली हूँ जिनसे आपको फ्री साउंड इफेक्ट्स मिलने वाले हैं ज़ीरो ऑफ कॉस्ट। अब जो भी मैं आपको वेबसाइट्स के नेम बताऊँगी, आप नोटबुक और पेन लेकर बैठो, बताती जा रही हूँ, स्क्रीन पर शो होंगे, डायरेक्ट नोट करते जाना है, सही है। तो जो फर्स्ट हमारी वेबसाइट है वो है पिक्साबे। उसमें जो है आपको 101% गारंटेड फ्री मिलेंगे, क्योंकि उसी से मैं काफ़ी सारे जो है यूज़ करती हूँ साउंड इफेक्ट्स। पिक्साबे पर आपको जो है लॉगिन करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको विदाउट लॉगिन करे ही आपको सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स आपको यूज़ करने को मिल जाते हैं। हमारी सेकंड वेबसाइट है मिक्सकिट, और इसमें भी लॉगिन करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, और ये भी 101% जेन्युइन एंड फ्री। अब हमारी थर्ड वेबसाइट है ज़ेप्सप्लेट। इसमें जो है ये फ्री तो है, पर आपको इसमें क्रेडिट देना पड़ता है। अब जैसे क्या होता है, कुछ साउंड इफेक्ट्स होते हैं, तो अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिखना होता है दिस साउंड इफेक्ट्स बाय दिस। उसमें आप पढ़ लेना, उसमें शो हो जाएगा कि आपको ये लिखना है, वरना अगर आप नहीं लिखोगे तो आपकी वीडियो पे कॉपीराइट आ सकता है। सो गाइस, हमारी फोर्थ वेबसाइट है freesound.org। इसमें जो है फ्री ही हैं सारे, बट कुछ क्रेडिट के साथ हैं और कुछ डायरेक्ट फ्री हैं। तो आप एक बार चेक कर लेना, सारे नहीं है क्रेडिट के साथ, कुछ कुछ हैं, तो चेक करके फिर आपको यूज़ करना है। सो हमारी फिफ्थ जो वेबसाइट है वो है साउंड बाइबल, आइडल फॉर क्विक एफेक्ट्स लाइक बीप, नेचर साउंड्स एंड मैनी मोर। और जो हमारी सिक्स्थ वेबसाइट है वो है ऑरेंज फ्री साउंड्स। इसमें भी लॉगिन करने की कोई नीड नहीं है, ना कोई क्रेडिट देना है, ना ही कुछ करना है। स्टिल आपको जस्ट गूगल पर जाकर सर्च करना ऑरेंज फ्री साउंड्स, और आपको सारे के सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो कि आपको चाहिए। सो यार, दैट्स इट फॉर टुडे गाइस। आई होप यू लाइक द वीडियो, एंड अगर आपको कोई भी डाउट है, इफ़ यू हैव एनी डाउट, यू कैन ईजिली आस्क मी इन कमेंट सेक्शन। मैं ट्राई करूँगी सबके रिप्लाई देने का। और अगर कोई भी अलग वीडियो चाहिए, कोई भी अलग टॉपिक वीडियो चाहिए, तो कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। सो बाय।